चलिले पानी भितरे विपन्नंकु भेटिले। जणे साधारण मनीष भली विपन्नंक दुखरे दुखी हेले मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी। अंटाए पानी रे बुली निजे बन्या स्थिति परखिले मुख्यमंत्री। एहासह विपन्नंक पई प्रस्तुत होइतिबा रंधा खाद्य को घांटी घांटी परखि देखिले मुख्यमंत्री। ग्राउंड रे पहुंची बन्या प्रभावित जिला बुलेवा सहित स्थिति समीक्षा कले मुख्यमंत्री। बन्या प्रभावित जिला जाजपुर एवं भद्रक रे पहुंचिले मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी। जाजपुर जिलार दशरथपुर ब्लॉक अंतर्गत कसपा तरपड़ा पंचायतर बन्या प्रभावित अंचल गस्त करी स्थिति अनुध्यान करथिले। एने समस्या संपर्क में स्थानीय लोकंक सह आलोचना मध्य करथिले। प्रभावित परिवार निकटरे तुरंत रिलीफ, सुखिला खाद्य, रंधा खाद्य, विशुद्ध पानीय जल एवं स्वास्थ्य सेवा जोगाई देवाको निर्देश देथिले। बन्या विपन्नंक पई प्रस्तुत होइथिबा रंधा खाद्य को मध्य जांच करथिले मुख्यमंत्री। एहासह मुख्यमंत्री भद्रक रे बन्यांचल परिदर्शन करिसंती। बन्या अंचल बुलिबा पई भद्रक सर्किट हाउस रे आसी पहुंची धामनगर निर्वाचन मंडली तिहिडी जाई समीक्षा करथिले। मुख्यमंत्री मोहन चरण माझींक सह बीजेपी राज्य सभापति तथा राज्यसभा सांसद मनमोहन सामल, राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी समेत अन्य विधायक माने उपस्थित थिले। एने मुख्यमंत्री कहिसंती राज्यर किछि अंचल रे पुनर्बार लगान वर्षा जोगु सृष्टि होइतिबा बन्या परिस्थिति उपरे सरकार तीक्ष्ण नजर रखिछंती। स्थानीय प्रशासन संपूर्ण तत्परता सह क्षेत्र स्तर रे उपस्थित रही स्थितिर अनुध्यान करिबा सह आवश्यक उद्धार एवं सहायता कार्य जारी रखिछंती। प्रभावित लोकंक निकटरे शीघ्र सहायता पहुंचाइबा एवं सेमानक सुरक्षा निश्चित करिबा आमर सर्वोच्च प्राथमिकता। बन्या प्रभावितंक सुरक्षा, उद्धार, रिलीफ एवं पुनरुद्धार पई सरकार समन्वित भावरे त्वरित पदक्षेप नेउछंती। प्रत्येक प्रभावित परिवार निकटरे रिलीफ आवश्यक सहायता पहुंचाइबा सह स्वाभाविक स्थिति फेराई आनिबा पई सरकारक प्रयास निरंतर जारी रहिछि बोली मुख्यमंत्री कहिसंती। भद्रकरू शेख अब्दुल फितरଙ୍କ रिपोर्ट, सरकार न्यूज।